क्या बच्चों को दी गई खांसी की दवाई बन गई जहर? मध्य प्रदेश में हुआ एक ऐसा हादसा जिसने पूरे देश को हिला दिया। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में 11 बच्चों की मौत हो गई एक खांसी की दवाई लेने के बाद। दवाई का नाम है कोल्ड्रिफ कॉफ सिरप, जिसे स्रेजन फार्मास्यूटिकल्स ने बनाया था। जांच में पता चला कि इस सिरप में था 48% डायथिलीन ग्लाइकोल DEG, एक ऐसा जहरीला केमिकल जो बच्चों की किडनी फेल कर देता है। राजस्थान में भी ऐसे ही मामले सामने आए हैं। अब सरकार ने इस सिरप पर पूरी तरह बैन लगा दिया है और डॉक्टर व कंपनी के खिलाफ जांच शुरू कर दी है। राज्य सरकार ने मृतक बच्चों के परिवारों को मुआवजा देने का ऐलान भी किया है। दोस्तों, ऐसी दवाइयों से बचने के लिए सिर्फ प्रिस्क्राइब्ड मेडिसिन ही लें और बच्चों को कुछ भी देने से पहले डॉक्टर से 2 बार सलाह जरूर करें, क्योंकि जिंदगी की कीमत किसी भी दवाई से ज्यादा है।